सर आए थे, इनको टेल बोन में प्रॉब्लम है, टेल बोन एडजस्ट करेंगे आज हम इनकी, फिर देखते हैं इनको कितनी रिकवरी होती है। इनको बैठने में प्रॉब्लम आती है, सिटिंग प्रॉब्लम है, सीटिंग में प्रॉब्लम आती है इनको, टेल बोन में कोकैक्स में बोन में आती है, तो हम उसको एडजस्ट करेंगे। मैंने थेरेपी की तो कैसा लग रहा है सर? अभी हल्का लग रहा है। अच्छा, अभी बेटर लग रहा है कैरोप्रैक्टर एडजस्टमेंट के बाद? हाँ जी, लाइट ठीक फील हो है। कहाँ से आए हो आप? सर? जम्मू से। अच्छा, कैसे पता लगा आपको? सर यूट्यूब से देखा आपका। अच्छा, यूट्यूब से जी देखा। जी।